से ही दिन होता है तो यार ये रेसिपी बनाने के लिए आपने करना ये है कि आपने कढ़ाई में दालचीनी और जीरा ऐड करने के बाद पनीर ऐड करना है, थोड़ी देर से फ्राई करने का इसे अच्छे से निकाल लेना है। एंड उसके बाद आपने सारा खड़े मसालों का पेस्ट रेडी करके यहाँ पे ऐड करना है एंड अच्छे से पकने देना है। उसके हल्का सा हल्दी, नमक, मसाले ऐड कर देना है इसमें। उसके बाद फिर यहाँ पे आप जिससे पकने देंगे इसे एंड जो आपके सूख जाए हल्का सा इसे पानी ऐड कर देंगे। और पानी ऐड करने के बाद यहाँ पे आप पनीर ऐड कर दें, थोड़ी देर के लिए अच्छे से पकाएंगे इसे हम। और जब अच्छे से पक जाए हल्का दूध ऐड कर दें एंड थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे और लगातार चलाते रहेंगे दूध ऐड करने के बाद। सो गाइस हमारा बन चुका है, गार्निशिंग में धनिया पत्ता। सो डू ट्राई दिस रेसिपी एंड सब्सक्राइब माय चैनल। लवी पनीर की ये रेसिपी आप मिस नहीं कर सकते हैं, तो बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत जल्दी बन जाती है। तो करना ये है आपने कि अपनी कढ़ाई में हल्का सा जीरा और दालचीनी ऐड करना है एंड देन फिर पनीर को फ्राई कर लेना है। फ्राई होने के बाद इससे आप निकाल लेंगे एंड देन फिर यहाँ पे धनिया पत्ता काट लेना आप। और उसके बाद फिर कढ़ाई में आपने पेस्ट ऐड करना है सारे खड़े मसालों का, और फिर हल्का सा हल्दी, नमक एंड देन फिर मसाले, लाल मिर्च पाउडर ऐड करके अच्छे से पकने देंगे। एंड जब अच्छे से पक जाए तो ये देखिए सूख चुका है, एंड हल्का सा पानी ऐड करेंगे एंड देन फिर अच्छे से पकने के बाद हम यहाँ पे लास्ट में पनीर ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए अच्छे से हम इसे पकाएंगे एंड लास्ट में हल्का सा दूध ऐड कर दें। सो गाइस अब थोड़ी देर और उबलने देंगे एंड लास्टली हमारा पनीर बनकर रेडी है। सो गार्निशिंग विद द धनिया पत्ता एंड लेट्स हैव अ लुक एंड ट्राई दिस रेसिपी। पनीर की ये रेसिपी आप मिस नहीं कर सकते हैं, जो बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत जल्दी बन जाती है। तो करना ये है आपने कि अपनी कढ़ाई में हल्का सा जीरा और दालचीनी ऐड करना है एंड देन फिर पनीर को फ्राई कर लेना है। फ्राई होने के बाद इससे आप निकाल लेंगे एंड देन फिर यहाँ पे धनिया पत्ती काट लेना आप। और उसके बाद फिर कढ़ाई में आपने पेस्ट ऐड करना है सारे खड़े मसालों का, और फिर हल्का सा हल्दी, नमक एंड देन फिर मसाले, लाल मिर्च पाउडर ऐड करके अच्छे से पकने देंगे। एंड जब अच्छे से पक जाए तो ये देखिए सूख चुका है, एंड हल्का सा पानी ऐड करेंगे एंड देन फिर अच्छे से पकने के बाद हम यहाँ पे लास्ट में पनीर ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए अच्छे से हम इसे पकाएंगे एंड लास्ट में हल्का सा दूध ऐड कर दें। सो गाइस अब थोड़ी देर और उबलने देंगे एंड लास्टली हमारा पनीर बनकर रेडी है। सो गार्निशिंग विद द धनिया पत्ता एंड लेट्स हैव अ लुक एंड ट्राई दिस रेसिपी। पनीर की ये रेसिपी आप मिस नहीं कर सकते हैं, जो बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत जल्दी बन जाती है। तो करना ये है आपने कि अपनी कढ़ाई में हल्का सा जीरा और दालचीनी ऐड करना है एंड देन फिर पनीर को फ्राई कर लेना है। फ्राई होने के बाद इससे आप निकाल लेंगे एंड देन फिर यहाँ पे धनिया पत्ती काट लेना आप। और उसके बाद फिर कढ़ाई में आपने पेस्ट ऐड करना है सारे खड़े मसालों का, और फिर हल्का सा हल्दी, नमक एंड देन फिर मसाले, लाल मिर्च पाउडर ऐड करके अच्छे से पकने देंगे। एंड जब अच्छे से पक जाए तो ये देखिए सूख चुका है, एंड हल्का सा पानी ऐड करेंगे एंड देन फिर अच्छे से पकने के बाद हम यहाँ पे लास्ट में पनीर ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए अच्छे से हम इसे पकाएंगे एंड लास्ट में हल्का सा दूध ऐड कर दें। सो गाइस अब थोड़ी देर और उबलने देंगे एंड लास्टली हमारा पनीर बनकर रेडी है। सो गार्निशिंग विद द धनिया पत्ता एंड लेट्स हैव अ लुक एंड ट्राई दिस रेसिपी।